बॉलीवुड अभिनेता सिद्धार्थ मल्होत्रा, फवाद खान और एक्ट्रेस आलिया भट्ट की आने वाली फिल्म कपूर एंड सन्स का दूसरा गाना बोलना रिलीज हो गया है। ये एक बेहद रोमांटिक गाना है। गाने में आलिया फिल्म में अपने दोनों को स्टार्स के साथ रोमांस करती नजर आ रही हैं। इस फिल्म में ऋषि कपूर भी हैं। ऋषि फिल्म में काफी उम्र दराज नजर आ रहे हैं। शकुन बत्रा की डायरेक्शन में बनी कपूर एंड सन्स 18 मार्च को रिलीज होगी। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की चटपटी न्यूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। बाय बाय।